भाई मूवीज में साउंड इफेक्ट्स कैसे बनाए जाते हैं, ये जानने के बाद आपका दिल टूटने वाला है। नंबर 1, मैंने ये कभी नहीं सोचा था कि फिल्मों में जो सांपों के चलने की आवाज है वो असल में रियल होती ही नहीं। एक्चुअली में इस आवाज को बनाने के लिए ग्लव्स को रेत पर ऐसे रगड़ा जाता है और बाद में एडिटिंग के जरिए उसे एकदम रियलिस्टिक बना दिया जाता है। नंबर 2, सुपरमैन जब लैंड करता है तो जो ये आवाज निकलती है उसे बनाने के लिए बस साउंड आर्टिस्ट एक बेसबॉल बैट को एक सूटकेस पर बहुत जोरों से मारते हैं। नंबर 3, आइस एज मूवी में जो इस एलिफेंट के पैर रखने की आवाज है, असल में इस आवाज को बनाने के लिए एक बड़े लकड़े को जमीन पर पटका जाता है। नंबर 4, अगर आपने आ क्वाइट प्लेस मूवी देखी है तो आपने इस मॉन्स्टर की आवाज जरूर सुनी होगी। ये असल में एक टेजर को अंगूर पर चटकाने की आवाज होती है जिसे बाद में एडिटिंग के जरिए स्लो करके बिल्कुल रियलिस्टिक बना दिया जाता है।